Mercy to our friend. माइकल तो टपक गया। वेलकम टू क्रांति पार्ट ऑफ 5 GTA 5 जिसको शॉर्ट फॉर्म कहते हैं। चलो देखते हैं अभी क्या क्या है अपने को देखने के लिए। जैसे आप सभी लोग आई होप सब खैरियत से ही होंगे। तो आ गए हम लोग अपने सेकंड मिशन की तरफ। पहला मिशन था अपना बैंक रॉबरी करना, जो कि हमने की थी और हमारे साथ ही मर भी गए थे। अब आ गए हम पार्ट 2 की तरफ। अब पता नहीं कौन कौन से मिशन मिलेंगे अपने को, तो चलिए देखते हैं। Kid, अच्छा लड़का है। does he help the You? fucking poor? No. वो He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays क्या that करते fucking हैं ये game. लोग को देखे If that's our बच्चा जो standard भी for चल रहा है goodness, देखे no wonder this country's देखते screwed. अपने को गया है भाई। And what about you? What about me? Hey. I don't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They gotta be right. माइकल तो जिंदा है। The end of the road. इसका बच्चा The big house of तो useless kid. And जिंदा I'm है। stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is अरे fucking जान दे fucked. भैया काय आए पर हो रहा है। Let it all out. I think I just did. अरे Oh, तू कहाँ Well, मरा I- भाई? think that's all we have time for. The same time next week? Same I time. guess. I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it. Whatever you say, Doc. Come on. अरे यार थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड हो गया यार। ये फ्रैंकलिन मशीन दोनों से मिलता था ना वो थोड़ा हमारे से मिस हो गया भैया। And all this shit paid. चलो गाड़ी चोरी करना है इन दोनों को। Like that? Bobby big dick on a nigga, huh? Shit, for real, आप लोग को homie. तो पता ही होगा कौन है ये। Damn, this motherfucker got robo roof and everything, nigga. He should have paid the nigga. राजा जी Man, you gotta grind to keep that shit. Now it's back on us. Hell yeah, I want to see what it do. Hey, hit me on the speakerphone, Law. Oh, it's like that? For sure, homie. चलो भैया। ओ भाई साहब एक मिनट। Right up here, homie. I'm about to go भाई nice and यार ड्राइविंग में तो बहुत फास्ट है भैया। ड्राइविंग में तो बहुत फास्ट है मतलब उतने भी नहीं है। Nice, homie. हम GTA 5 बस ड्राइविंग के लिए ही खेलते थे। Man, you need some bread? I can hook you up with JB's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made. So him and Tanya can smoke black in peace? Homie, I'm good. इतनी आसानी से नहीं छोड़ूंगा बेटा, तेरे पीछे जाना है इनको। Nigga ain't too some time over ये तो हम खेले थे भाई। I stick to ये repos, गाड़ी लेके dog. जाके देना है किसी को। To be your shit. Hey, screw you too, homie. ओ भाई साहब क्या तो गाड़ी मोड़ा है भाई। Let's show these movie people how we roll. गाड़ी तो कुछ खराब कुत्ता कर रहा है भाई। Oh, we filming shit here, huh? Down this dirty motherfucker. वही, वही, वही। I hear you. Come on, Frank. Yeah. मैं कहाँ से लेके जा रहा है भाई। Left here. जल्दी ये चला जाएगा भाई। और भाई कहाँ से आ रहा है। Oh, shit. Keep up, homie. ओ काफी ज्यादा स्टंट कर रहे हैं भैया। अबे चलना ये निकल जाएगा भाई। बेटा अपने सब अपने सब You want room? Go lose some weight with your fat ass. Keep busting low. सॉरी ब्रदर सॉरी हट जाओ। अबे काय पकड़ के लटक रहा है अपना।
My car, asshole. We going left into this parking lot. Yeah, that's cool. I'm schooling your ass, boy. If you want to चलो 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 ये देख भाई एक स्क्रैच नहीं लगा इसकी गाड़ी का हाँ We buzzing the Union Depository, motherfucker. that super bank. Man, sorry about अरे that. मैम लग गया आपको सॉरी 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 मैडम कोई कहाँ गया यहाँ पे खड़ा हुआ है आके देख भाई एक स्क्रैच नहीं लगा इसकी गाड़ी का अपनी गाड़ी तो पूरी कुप्पा हो गई I'll show you how to move something, nigga. Oh shit, the one फिर time. से पुलिस लग गई भैया पीछे Whatever, you explain that shit. I'll see you at the dealership. चलो भाई ये गाड़ी चलाना भी कितना मुश्किल का काम है भाई ओ भाई यार अच्छा ये लोग को भटकाना है मतलब पुलिस वालों को अरे हटना भाई ये लोग को क्या एक्सप्लेन करेंगे अभी 2 स्टार लगे हुए हैं तो अपने को भाई ये ले क्या बात है अरे रे गाड़ी ये सीधी सीधी जा ओ भाई साहब ये गाड़ी को अपने को बचाना है भाई चलो गाड़ी तो पूरी बेंडी हो गई ये हाईवे पकड़ लिया अपन खत्म अब तो कोई पुलिस वाला नहीं पकड़ पाएगा अपने को हाँ भैया हम सब जानते हैं कैसे जाना है कैसे आना है ये दो पुलिस वाले क्या कर रहे हैं ओ भाई साहब ये गद्दारी कर रहे हैं पुलिस वाले ने तो पट्टी के मानता हूँ भाई अरे जाना भाई पुलिस वाले कहा है सत्ता रहने का भाई साहब पुलिस वाले भी ना हाथ धो के पीछे पड़ गए यार ओ भाई पुलिस वाले कहते हैं अरे भाई साहब इतना बुरा क्या होता है ये पुलिस वाले जान लेकर ही मानेंगे आज तो अपनी भाई साहब क्या करेंगे कहाँ चले जाए बताओ भाई क्लियर हो जाएगा क्योंकि हम लोग सिटी से बाहर निकल चुके हैं ओ भाई साहब नहीं होगा अरे यार मेरे को भाई जाना पड़ेगा पहाड़ों पे चलो अंडरग्राउंड होना पड़ेगा भाई अंडरग्राउंड होना पड़ेगा चलो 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 यहाँ पर नहीं है कोई पुलिस नहीं है यहाँ पर हाँ भाई यहाँ पर कोई पुलिस नहीं है आएंगे बोलेंगे फिर भाई रुको नहीं रुकेंगे तो फिर अलग केस छोड़ेंगे इससे अच्छा है कि भाई यहाँ पर चलो क्लियर हो गया भाई हेलीकॉप्टर जा रहा है भाई बहुत दूर चलो जाना है चलो रोड पे जाना पड़ेगा अबे नीचे नहीं चलो भाई पुलिस से तो पीछा छुड़ा लिया हम लोग लेकिन काफी दूर निकल गया यार पुलिस से पीछा छुड़ाने के चक्कर में लेकिन जल्दी से पहुंचना है भाई लोकेशन पे ये भाई अरे भाई सॉरी मैडम शॉर्टकट पकड़ के जाएंगे भाई ओ सॉरी ब्रदर इसका बचना तो नामुमकिन है भाई साहब गाड़ी अच्छी है पर ठीक है चलो अरे भाई यार भाई
मेरे को लगता है ये रास्ता अपने को पूरा कट करना पड़ेगा यार, मैं तो ए भाई हट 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 हट। पूरा स्टीयरिंग मूव नहीं हुआ, अरे हटो बे, गाड़ी तो ठीक हो जाएगी ना। फॉल्स वाइड्स खड़ी है तो ये बीच रोड पे क्या कर रहा है बे? तो उस साइड क्या बात है, कितना आराम से खड़ा हुआ है। ओ भाई लंबा था ये तो, क्या है डबल, जल्दी जाके मालिक को गाड़ी पहुंचाना है भैया, तभी पैसा मिलेगा, अपन उसमें पार्टी करेंगे, पैसा मिलेगा। चलो बहुत पैसा मिलेगा अपने को, गाड़ी डिलीवर करना है, चलो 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 चलो। भाई साहब अब ये गाड़ी के लेके मरम्मत करा के बेचेगा शायद ये, क्योंकि भाई ऐसे तो कोई खरीदेगा नहीं इसको, नहीं ऐसे कौन खरीदेगा बताओ। ओ भाई यार तो भाई तो भाई यार तो भाई तो भाई पहुंच गए भैया गाड़ी लेके, सिविल्स के शोरूम पे पहुंच गए हम, जो कार डीलरशिप का है। तेरी गर्दन पे जिन क्या छोड़ के भाग क्या जाता है? Roll, you neo-Nazi. Hey, you are all the same. You're disgusting. This racist insulted me. Hey, what's up, fool? Who you अरे calling a रेस nigga? रेस No, लगाए थे no, लग I'm तो। not calling nobody a nigga. Wait, what the fuck? I mean, N-word. That's not cool, man. I don't say that. You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist. That I could not have said better myself. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like अरे ये this. दुबई वाला है क्या सेल्समैन, मतलब कार डीलर ही है, Guy right here, him, इंग्लिश वैसे ही बोल रहा है भाई। him a hybrid. That's a real man. चलो तो भाई लोग इसी तरह अपना मिशन 2 कंप्लीट होता है। अब लोग बढ़ते हैं मिशन 3 की तरफ, जो कि मिशन 2 कंप्लीट हो चुका है। अपना मिशन 2 में हम लोग ने 2 गाड़ियां चुराई थी, जो कि सोमैन ने, ये जो ऑटो शॉप का ओनर है, उसने कहा था उसको गाड़ी चोरी करके लेके आके दे चुके हैं। अब बढ़ते हैं मिशन 3 की इस साइड। तो मेरे भाई लोग, आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट है, लाइक सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए। मेरे को कुछ और नहीं चाहिए, बस लाइक सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए, और मैं कोशिश करता हूँ कि आप लोग को और अच्छी अच्छी वीडियोस बना के ला सकूँ।